बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। इस बारिश के मौसम में पकोड़े, समोसे और कचौरी छोड़ें। अगर आपके घर में है आधा कप सूजी तो बनाएं ये मज़ेदार से स्नैक्स जो कि समोसे, पकोड़े और कचौरी को कर दे फेल। तो चलें जी, अपनी मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने बड़े साइज़ के 2 अदद आलू ले लिए थे, जिनको मैंने छील के तो इनके छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके ना तो इसको कर लिया है बॉयल। बॉयल करने के बाद इसको मैशर की मदद से अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। अगर आपके पास मैशर नहीं है तो फिर आप इसको ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लीजिएगा। यानी कि मकसद हमारा ये है कि इसमें किसी तरह की गुठली वगैरह जो है वो नहीं रहनी चाहिए। माशाल्लाह से ये आलू के स्नैक्स इतने मज़ेदार और टेस्टी बनेंगे कि आप चिकन के खाना भूल जाएंगे। क्योंकि चिकन बीफ घर में मौजूद हो ना हो तो आलू तो हर घर में मौजूद ही होते हैं, इसलिए हम इन आलूओं से ही इतने मज़ेदार और टेस्टी स्नैक्स रेडी करेंगे कि आप चिकन के खाना भूल जाएंगे। आलू को अच्छी तरह से मैश कर लेने के बाद इसमें हम कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। आप चाहें तो अपने टेस्ट के मुताबिक भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे जो ऐड करने जा रही हूँ वो है 4 से 5 अदद सब्ज़ मिर्ची बारीक कट की हुई, वो ऐड करेंगे। उसके अलावा एक दरमियाने साइज़ की प्याज थी जिसे भी बारीक बारीक मैंने चॉप कर लिया है, वो ऐड कर देंगे। इसके साथ ही 1 टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ़ टी स्पून अच्छे कलर के लिए हल्दी पाउडर और 1 टीस्पून इसमें चिकन पाउडर ऐड करेंगे, जिससे बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आएगा। बस इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिएगा। अगर आप इसमें कोई और स्पाइसेस वगैरह ऐड करना चाहते हैं तो आप कर लीजिएगा, लेकिन मैंने वही इसमें स्पाइसेस ऐड किए हैं जो कि हमारे किचन में मौजूद ही होते हैं। बस इन्हीं से ही माशाल्लाह से हम जो स्नैक्स तैयार करेंगे इतने मज़ेदार और टेस्टी बनेंगे कि हमें कोई और स्पाइसेस इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं होगी। बस इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद अब यहाँ पे मैंने 1 स्पून ले लिया है ताकि इक्वल क्वांटिटी में इसकी बॉल्स जो हैं वो तैयार कर सकें। बस हाथों को मैंने हल्का सा जो है वो ऑयल लगा लिया है ताकि ये बैटर जो है ना ये हाथों के साथ चिपके ना। बस इस तरह के आपने गोल गोल से ना ये छोटे छोटी सी बॉल्स बना लेनी है। ये सब की मैं बॉल्स बना लूँ तो फिर उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि कितनी बॉल्स जो हैं ये हमारी बन के तैयार हुई हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे मैंने तमाम बाल्स जो हैं ये बना ली हैं। इसको हम करते हैं साइड पे, और यहाँ पे मैंने एक पैन के अंदर 2 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल ऐड कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे घी का इस्तेमाल कर लीजिएगा, और 1 टीस्पून इसमें मैंने साबुत ज़ीरा जो है वो ऐड कर लिया है। इसको 30 सेकंड तक हल्का सा फ्राई करेंगे ताकि इसकी अच्छी सी खुशबू आना स्टार्ट हो जाए। जब अच्छी सी खुशबू आना स्टार्ट हो जाए तो इसमें सूजी हाफ कप वो मैंने इसमें ऐड कर ली है, लेकिन हमने इसकी बुनाई नहीं करनी, बस के हमने जो कुकिंग ऑयल इसमें ऐड किया था ना उसी में हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। जब ऑयल के अंदर ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो तब इसमें मैं ऐड करूँगी हाफ़ टी स्पून नमक। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो मैं इसमें ऐड करूँगी 1 कप पानी, क्योंकि हाफ़ कप हमारे पास सूजी थी तो मैंने इसमें 1 कप पानी ऐड कर लिया है। बस अब मीडियम फ्लेम पे इसको हमने प्रेस करते हुए ना अच्छी तरह से तो पका लेना है। तकरीबन 3 से 4 मिनट लगेंगे और माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त सी ये हमारी डो जो है ये बन के रेडी हो जाएगी। लेकिन ये याद रहे कि सूजी जो मैंने इसमें ऐड की है ना वो बारीक वाली मैंने ऐड की है, मोटे वाली सूजी मैंने यहाँ पे ऐड नहीं की, क्योंकि जो बारीक वाली सूजी होती है उससे बहुत ही ज़बरदस्त डो जो है वो बन के तैयार होती है। जब ये इस तरह से अच्छी सी डो बन के रेडी हो जाए और ये पैन को छोड़ना शुरू हो जाए तब फ्लेम को कर देंगे बंद, और इसको इसी तरह प्रेस करते हुए ना हम एक बाउल के अंदर शिफ्ट कर लेंगे और इसको फैला देंगे ताकि ये ठंडी हो जाए। जब ये थोड़ी सी ठंडी हो जाए तो इसमें मैं 2 टेबलस्पून मैदा ऐड करूँगी, और इसको पहले हम स्पून की मदद से थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इसको हाथों की मदद से अच्छी तरह से गूंद लेंगे। जिस तरह हम आटा गूंदते हैं ना सेम उसी तरह से हमने इसको अच्छी तरह से गूंद लेना है। अच्छा, इसकी डो को आपने गूंदना बहुत अच्छा सा है, क्योंकि जितनी अच्छी डो बन के रेडी होगी उतनी अच्छी ही हमारी रेसिपी बन के तैयार होगी। जब ये डो अच्छी तरह से बन के तैयार हो जाए तो तब आपने सारी डो का एक ही बड़ा सारा जो है वो पेड़ा बना लेंगे। फिर इसको 5 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे ताकि ये सूजी जो है ना ये अच्छी तरह से इसमें फूल जाए। 5 मिनट के बाद हल्का सा मैदा डस्ट करेंगे, और डस्ट करने के बाद इसको बेलन की मदद से हमने बेल लेना है। जैसे हम रोटी बेलते हैं ना सेम उसी तरह ही आपने इसको बेल लेना है, लेकिन ये ख्याल रखना है कि आपने इसके ऊपर बारीक नहीं बेलना, लेकिन ये थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए। इसकी थिकनेस कितनी होगी ये भी आपको साथ साथ बता दूंगी। माशाल्लाह से ये देखिए इतनी थिक ये होनी चाहिए। जब ये इस तरह की हो जाए तो तब आप किसी कुकी कटर की मदद से या जिस भी शेप में आप पसंद करते हैं उस शेप में आप इसको तैयार कर सकते हैं। मेरे पास ये इस तरह की शेप की कुकी कटर था तो मैंने इससे जो है वो
इसके पीस तैयार कर लिए हैं। अगर आपके पास कुकी कटर नहीं हो तो फिर स्टील का ग्लास तो हर घर में मौजूद ही होता है, तो आप स्टील के ग्लास की मदद से भी तैयार कर सकते हैं। इनको तैयार करने के बाद ना आपने यहाँ से एक पीस जो है ये उठा लेना है। उसके बाद जो आपने बॉल्स बना के रेडी करके रखी हुई थी ना, वो आपने इसके ऊपर रख देनी है। रख के तो इसको हल्का सा आपने प्रेस कर लेना है और ये बैटर अच्छी तरह से इसके साथ सेट हो जाएगा, चिपक जाएगा। तो फिर आपने दूसरा जो पीस है वो भी उठा के तो इसके ऊपर लगा देना है। साइडें इसकी साफ कर लीजिएगा और इसको हल्का सा प्रेस करेंगे ना तो माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त सा सूजी स्नैक बन के रेडी हो गया है। इसको हम थोड़ी सी डिज़ाइनिंग दे लेते हैं स्पैचुला की मदद से, हल्का हल्का सा प्रेस करके तो इसके ऊपर थोड़ी सी हम डिज़ाइनिंग कर लेते हैं। इसी तरह से सारे स्नैक्स बना के मैं रेडी कर लूँगी। माशाल्लाह से सारे स्नैक्स मैंने बना के रेडी कर लिए हैं। अब हम इसको फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन के अंदर 3 से 4 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल ऐड कर लिया है। फ्लेम को ऑन कर लिया है। फ्लेम हमारा मीडियम रहेगा। मीडियम फ्लेम पे हम इसको फ्राई करेंगे। जब एक साइड से गोल्डन सा कलर आ जाए तो तब हमने इसकी साइड को चेंज कर देना है। इसी तरह से साइड चेंज करते हुए इसकी दोनों साइडों को अच्छी तरह से जो है वो हम फ्राई कर लेंगे। माशाल्लाह से ये इतने ज़बरदस्त और टेस्टी स्नैक्स हमारे बन के रेडी होंगे कि आप चिकन के खाना भूल जाएंगे। उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिए कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। जहाँ भी रहिए हैप्पी रहिए और हेल्दी रहिए। अपना और अपने फैमिली मेम्बर्स का ढेर सारा ख्याल रखिए। दुआओं में ज़रूर याद रखिए। मिलते हैं एक और नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।